मैं जाम्बिया में विशाल ज़ाम्बी नदी के साथ साथ सफर कर रहा हूँ। करीब 3500 किलोमीटर लंबी ये अफ्रीका की चौथी सबसे बड़ी नदी है। इस चुनौती में मुझे नदी पार करके जंगल में जाना है। मेरे पास बस कुछ बुनियादी औजार हैं और मेरी कैमरा टीम मेरे साथ होगी। ये एक मुश्किल चुनौती है। बारिश का मौसम है और सिर्फ 1 महीने में यहाँ 12 इंच तक पानी गिर सकता है। बाढ़ से 60 लोगों की जान पहले ही जा चुकी है और ये नदी अपने पूरे उफान पर है।